हेलो एवरीवन, वेलकम बैक टू माय चैनल। आज मैं हेयर ड्राई के रिव्यू को लेकर आई हूँ जो कि हैवेल्स का है। ये मुझे पड़ा 999 में, ऑफ़र में मिला है मुझे। ये दिखने में काफ़ी अच्छा है, ब्लू कलर में है और ये इसकी डिटेल दे रखी है। इसमें 2 मोड दे रखे हैं, एक वार्म और एक हॉट, तो आप अपनी पसंद से कुछ भी ट्राई कर सकते हैं। ये काफ़ी अच्छा है, बहुत जल्दी इसने बालों को सुखा भी दिया था। थैंक यू, लाइक एंड सब्सक्राइब।